हेलो दोस्तों, तो स्वागत है आप सभी को हमारे इस वीडियो में। दोस्तों मैं आप सबको आज बहुत ही खूबसूरत अच्छा चीज़ दिखाना चाहता हूँ। शायद आपने कभी देखा होगा। मैं अपनी मड़ई में कभी से बैठा था। यहाँ पे देख सकते हैं, पीछे मेरी मड़ई है। यहाँ पे अभी दिखाता हूँ। यहाँ पे एक चिड़िया घोंसला लगाई है मेरे मड़ई में। आप देख सकते हैं छोटे छोटे बच्चे इसके हैं यहाँ पे। कितने अभी इन लोगों के पंख निकल रहे हैं थोड़े थोड़े, अभी सो रहे हैं। देखो इन लोगों की मम्मी इन लोगों को खाना खिला के गई है। अभी वो चली गई है चारा लेने। अभी ये लोग सो रहे हैं। मैं कभी से देख रहा था, सोचा लाओ आप सभी को दिखा दूं। आप लोगों को कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइए दोस्तों।